एक शांत गांव में एक बड़ा आम का पेड़ था जिस पर 5-6 रंग बिरंगे पक्षी रहते थे। मौसम खराब होने के कारण खेतों में फसल कम हुई और गांव वाले परेशान थे। तभी हर सुबह वही पक्षी दूर के बागानों से पके फल लाकर खेतों और झोपड़ियों के सामने गिराने लगे। ग्रामीण फल पाकर हैरान हुए, फिर समझ गए कि ये पक्षी उनकी मदद कर रहे हैं। आभार में सभी ने पेड़ के नीचे पानी के बर्तन रखे और पक्षियों की देखभाल शुरू की। धीरे धीरे गांव और पक्षियों के बीच सुंदर दोस्ती बनी और गांव फिर से खुशहाल और बाउंटीफुल बन गया।